हेलो नमस्कार, जय हिंद साथियों। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो सूचना सहायक रिजल्ट है जो अभी तक जो जारी नहीं किया गया है, और ये जो इसका रिजल्ट है वो कब तक जारी किया जाएगा। साथ ही साथ जो सूचना सहायक का रिजल्ट की बात की जाए तो इसमें कुछ पदों की बढ़ोतरी की गई, जिसके कारण जो इसका रिजल्ट है वो अभी तक जारी नहीं किया गया है। देखो, मैं आप लोगों को बताता हूँ कि राजस्थान में लंबे समय से सूचना सहायक भर्ती 2023 के पदों की संख्या बढ़ाने की मांग की जा रही थी, लेकिन आचार संहिता के कारण सरकार इस फैसले नहीं ले पा रही थी। आचार संहिता हटने के बाद मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने बेरोजगारी की मांग को प्राथमिकता देते हुए पदों में बढ़ोतरी कर दी गई है। अब सूचना सहायक भर्ती के पदों की संख्या थी जो 2723 थी, इससे बढ़ाकर अब 3415 कर दी गई है। इस फैसले से राजस्थान के युवाओं को रोजगार के अधिक अवसर मिलेंगे। कैबिनेट मंत्री कर्नल राजू सिंह राठौड़ ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कुशल मार्गदर्शन में राजस्थान के युवाओं को रोजगार दिलाने के लिए राज्य सरकार सदैव संकल्पित रही है। इसी के तहत सूचना सहायक भर्ती 2023 में अब पदों की संख्या 2730 से बढ़ाकर 3415 कर दी गई है। अब बड़े पैमाने पर रोजगार के अवसर से विकसित राजस्थान का निर्माण सुनिश्चित हो सकेगा। उन्होंने इनमें कुछ पदों की बढ़ोतरी की। अब हम बात करने वाले हैं इसमें जो पदों की संख्या बढ़ाई गई थी वो बढ़ाई गई थी 685। अब इसकी जो रिजल्ट की बात की जाए तो इसका जो रिजल्ट है वो जल्द ही जारी किया जाएगा, यानी कि 2 जुलाई के आसपास जो इसका रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। साथ ही अब इसकी जो टाइपिंग की बात की जाए तो इसकी जो टाइपिंग अगस्त में 21, 23, 27, 29 को इसकी जो टाइपिंग है उसकी डेट रखी गई है, और इसके अंतर्गत 3 गुना अभ्यर्थी को इसमें सम्मिलित किया जाएगा। साथ ही मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि जो सूचना सहायक भर्ती का जो रिजल्ट है वो अब तक जारी हो चुका होता, लेकिन इसमें जो पदों की संख्या है वो बढ़ोतरी के कारण जो इसका रिजल्ट है वो अभी तक जारी नहीं किया गया है। और साथ ही साथ इसमें अब जो इसके कट ऑफ है उसमें भी बदलाव किया जाएगा। जो इसकी कट ऑफ है उसको भी मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। इसके वेतन की बात की जाए तो 26,000 के आसपास इसका जो वेतन है वो देखने को मिलेगा, यानी कि जो इसका जो वेतन दिया जाएगा वो 26,000 रुपये के आसपास को इसका वेतन है वो दिया जाएगा। अब हम कट ऑफ की बात कर लेते हैं। देखो, जर्नल की बात की जाए तो जर्नल में 90 जो प्लस जिन अभ्यर्थियों के अंक हैं तो वो टाइपिंग टेस्ट की जो तैयारी है वो जारी कर दें। साथ ही साथ जो EWS की बात की जाए तो उसमें 85 प्लस हैं तो वो भी अभ्यर्थी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी में जुट जाएं। OBC की बात की जाए तो OBC में भी देखो कंपटीशन ज़्यादा है, इसके कारण इसकी जो कट ऑफ है वो भी हाई रहने वाली है। तो OBC की बात की जाए तो इसमें भी 85% प्लस हैं तो वो भी अपनी टाइपिंग जो तैयारी है वो नियमित रूप से जारी रखें। अब बात की जाए MBC की बात की जाए तो 80 प्लस अगर जिन अभ्यर्थियों के अंक हैं वो भी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी में जुट जाएं। अब बात करते हैं SC ST की। अगर 75% यानी कि 75 प्लस हैं तो वो भी अपनी जो टाइपिंग टेस्ट की तैयारी है उसमें जुट जाए, उन्हें भी जो टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। अगर जिन अभ्यर्थियों के इतने नंबर आ रहे हैं तो वो अपने टाइपिंग टेस्ट में जुट जाएं, और जो इसका रिजल्ट है वो अब जल्द ही जारी किया जाएगा, यानी कि 2 जून के आसपास जो इसका रिजल्ट है वो देखने को मिलेगा। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।